जब भी आपको अपने जीवन में लगे कि अब हम हार चुके हैं, अब हमसे कुछ नहीं होगा, तो एक बार मेरे बजरंगबली को पुकार लीजिएगा और बोलिएगा, हे प्रभु। तो आइए उस दोहे के माध्यम से चलते हैं उनके पास, जिसे हम श्री बजरंगबाण कहते हैं। तो चलिए एक बार बोलिए, जय जय श्री सीता राम। निश्चय प्रेम प्रतीत ते विनय करे सम्मान, तेहि के कारज सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान। जब हनुमंत संत हितकारी, सुन लीजय प्रभु अरज हमारी। जन के काज विलम्ब न कीजय, आतुर दौरी महासुख दीजय। जैसे कुंद सिंधु मही पारा, सुरसा बदन पैठि विस्तारा। आगे जाई लंकनी रोका, मारहु लात गई सुरलोका। जाए विभीषण को सुख दिन्ना, सीता निरखई परम पद लिन्ना। बागु जारी सिंधु महोरा, अति आतुर यम का तर तोरा। अक्षय कुमार कुमारी संघारा, लूम लपेटी लंक को जारा। ला समान लंक जरी गई, जय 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 धुनि सुरपुर में भई। अब विलम्ब के ही कारण स्वामी, कृपा करहु अंतर्यामी। जय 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 लक्ष्मण प्राण के दाता, आतुर होए दुख क हरहु निपाता। जय गिरधर जय जय सुख सागर, सुर समूह सम्रट भटनागर। ओम हनु हनु हनुमंत हटीले, वैरही मारु वर्ज के कीले। गदा वर्ज ले वैरही मारो, महाराज प्रभुदास उबारो। ओमकार हुकार महाप्रभु धावो, वर्ज गदा हनुमन विलम्ब न लावो। ओम ही हनुमंत कपीसा, ओम हूँ हनु भक्तुर सीसा। सत्य हो हरि शपथ पाए के, राम दूत धरु मारु जाए के। जय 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 हनुमंत अगाधा, दुख पावत जन के अपराधा। पूजा जय जप तप नेम आचारा, नहीं जानतो दास तुम्हारा। वन उपमन मग गिरी गिरी माही, तुमरे बल हम डर पत नाही। पाए परो कर जोरी मनावो, यही अवसर अब के गोहरावो। जय अंजनी कुमार बलवंता, शंकर सुमन वीर हनुमंता। बदन का कराल काल कुल घालक, राम सहाय सदा प्रतिपालक। भूत प्रेत पिशाच निशाचर, अग्नि बैताल काल मारी मर। इन्हें मारु तोई शपथ राम की, राखु नाथ मर्याद नाम की। जनक सुता हरिदास कहावो, ताकि शपथ विलम्ब न लावो। जय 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 धुनि होत आकाशा, सुमरत होत दुसा दुख नाशा। शरण शरण कर जोरी मनावो, ये अवसर अब के गोहरावो। उठ उठ चलो तो ही राम दुहाई, पाए कर परो कर जोरी मनाई। ओम च चपल चलंता, ओम हनु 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 हनुमंता। ओम हाक देत कपि चंचल, ओम सम प्राणे खलदल। अपने जन को तुरत उबारो, सुमरत होए आनंद हमारो। यह बजरंग बाण जहि मारे, ताई कहो फिर कौन उबारो। पाठ करे बजरंग बाण की, हनुमत रक्षा करे प्राण की। यह बजरंग बाण जो जापे, ताते भूत प्रेत सब कापे। धूप दे अरु जपे हमेशा, ताके तन नहीं रहे कलेसा। दुआ सुनिए, जो आप पूरे समाप्ति पे ही हैं। एक दुआ के बाद आप सीधे आपके मन को शांति मिलेगा और उसके बाद आपको बहुत अच्छा सुकून फील होगा, जिसे इंग्लिश में आप कहते हैं महसूस, हिंदी में कहते हैं महसूस होना और इंग्लिश में कहते हैं फील होना। तो चलिए ये दुआ पढ़ते हैं। प्रेम प्रतीति कपि भजे,